हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू योर ऑन चैनल ऋग्वेद आयुर्वेद। मेरा नाम है ज्योति सिंह। मैं आप सब के लिए आयुर्वेद और उससे जुड़े कुछ घरेलू उपचार लेकर आई हूँ। दोस्तों, आज का मेरा टॉपिक है खांसी। जी हाँ दोस्तों, अगर आपको खांसी है और बहुत सा ट्रीटमेंट कर या कफ सिरप या कोई भी टैबलेट्स या मेडिसिन लेकर आपकी खांसी नहीं रुक रही हो तो प्लीज़ आप मेरे इस घरेलू उपचार को एक बार ज़रूर आजमाइए। जी हाँ दोस्तों, इसमें जो इंग्रेडिएंट्स है वो आपको घर पर ही मिल जाएंगे और इस चीज़ को बनाने के लिए आपको ज़्यादा मेहनत भी नहीं लगेंगी। फ्रेंड्स, सबसे पहले आप एक गिलास गर्म पानी लीजिए। उसके अंदर अदरक को पीसकर अदरक का रस निकाल लीजिए। उसमें तुलसी के पत्तों का भी रस निकाल लीजिए और अदरक का रस 1 चम्मच, तुलसी के पत्तों का रस 1 चम्मच, उसमें 1 चम्मच शहद, 1 चम्मच हल्दी और 1 चुटकी काली मिर्च का पाउडर डाल दीजिए। गरम पानी में ये सब इंग्रेडिएंट्स मिलाकर उसका घोल बनाकर आप पी लीजिए। दोस्तों, ये सिरप ना सिर्फ खांसी के लिए फ़ायदेमंद है बल्कि इससे आपको आपके बॉडी में अगर कोई भी वायरस होगा तो ये उस वायरस को भी ठीक करता है और आपके बॉडी की इम्यूनिटी बढ़ाता है। मेरा वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। मैं भगवान से मनोकामना करूँगी कि आप सबका जीवन मंगलमय हो और आप सबका स्वास्थ्य ठीक रहे। मेरा वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। थैंक यू।